क्या आपने कभी सोचा है कि हमें छींक क्यों आती है? जब धूल या पराग नाक में गुदगुदी करता है, तो दिमाग उसे बाहर फेंकने का सिग्नल देता है। छींक की रफ्तार 100 मील प्रति घंटे तक हो सकती है और ये करीब 1 लाख कीटाणु फैला सकती है। और कुछ लोग तो सिर्फ सूरज की तरफ देखने से भी छींक देते हैं। इसे कहते हैं फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। आपकी नाक एक हाई पावर डिफेंस सिस्टम है। ऐसे और मजेदार फैक्ट्स के लिए फॉलो करें।